ભૂતપૂર્વ મુખ્યમંત્રી અને ભાજપ નેતા વિજય રૂપાણીનું અમદાવાદમાં એર ઇન્ડિયાની ફ્લાઇટ એઆઈ એકસો એકોતેર દુર્ઘટનામાં નિધન થયું છે વિજય રૂપાણીને શ્રદ્ધાંજલિ આપવા માટે રાજકોટમાં વેપારીઓએ સ્વયંભુ બજારો બંધ રાખ્યા વેપારીઓ દ્વારા બજાર બંધ રાખી અને પ્લેન ક્રેશ દુર્ઘટનામાં પૂર્વ મુખ્યમંત્રી વિજય રૂપાણીના નિધનનો શ્રદ્ધાંજલિનો નિર્ણય લેવાયો જેથી સમગ્ર રાજકોટમાં બજારો સજ્જડ બંધ જોવા મળી રહ્યા છે ચેમ્બર ઓફ કોમર્સ દ્વારા આ જાહેરાત કરવામાં આવતા એકસો આઠ સંસ્થાઓએ ટેકો આપ્યો હતો એન્જિનિયરિંગ એસોસિએશન શાપર વેરાવળ ઇન્ડસ્ટ્રીયલ એસોસિએશન સહિતના ઉદ્યોગો બંધ રહેશે રાજકોટ के व्यापारी लोग राजकोट के यहाँ के जो हमारी बाजार में ही विजय भाई का शॉप रहा करता था अभी भी है और विजय भाई के प्रति राजकोट के समग्र व्यापारी आलम नित नतमस्तक है और विजय भाई को श्रद्धांजलि दे रहे हैं राजकोट ने एक नेता गवाया है गुजरात ने पूर्व मुख्यमंत्री गवाया है उसका बहुत रंज है हमें और हम सब लोग कोई भी अतिशयोक्ति के बिना संपूर्ण सब लोग स्वैच्छिक बंद बंद रख रहे हैं आज ये ऐसी दुर्घटना है जो राजकोट को कभी नहीं भूलेंगे राजकोट वाले और राजकोट से ऐसा नहीं है क्या मुख्यमंत्री है इसलिए लेकिन राजकोट के जो हमारे चाहते व्यक्ति थे विजय भाई रूपाणी को राजकोट से इतना प्रेम था जब भी राजकोट आते तो राजकोट वासियों को मिलके और राजकोट वालों से प्रेम करके जाते और राजकोट के लिए जितनी भी सुविधाएं जितनी भी हमें सुविधाएं मांगी सदाई दिए हिरासर एयरपोर्ट एम हॉस्पिटल ये जितने ब्रिज अंडरब्रिज बने ये पानी का जो सुविधा बरसों से सौराष्ट्र के अंदर जो तकलीफें थी वो सब विजय भाई ने अपने अकेले शूज से है गवर्नमेंट साथ लेकिन विजय भाई का जो प्रेम लगा और लगाव राजकोट के साथ क्या इसका यह नतीजा है और राजकोट विजय भाई को कभी नहीं